दोस्तों नमस्कार, मैं हूं संजीत कुमार और आपने देखना शुरू कर दिया है ज्ञान असली जॉब न्यूज़। दोस्तों, आपको बहुत सारे लोगों को जीविका का जो रिजल्ट है, आपने जो परीक्षा दिया उसका रिजल्ट की प्रतीक्षा काफ़ी लंबे समय से हो रही है। क्योंकि स्वाभाविक है कि जब भी कोई परीक्षा देता है तो रिजल्ट का प्रतीक्षा करता है कि क्या उसमें मेरा हुआ है या नहीं हुआ है। और अगर कुछ प्रश्न पर कन्फ्यूजन बरकरार है और 3-4 नंबर के आगे पीछे अगर जो चल रहा है तो स्वाभाविक है कि उसको पास होने की जो संभावना है वो प्रबल हो जाती है। तो ऐसे में बहुत सारे बच्चों को ये रहता है ना कि काश रिजल्ट पहले आ जाता और आ जाता तो मेरा हो जाता, तो हमारा जो परिश्रम है वो सफल हो जाता और सार्थक हो जाता। तो चलिए, हम आपके साथ हैं और हम आपको एक एक बात की जानकारी शेयर कर रहे हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाइए, ताकि जीविका से जुड़ा हुआ, जीविका की राशि कैसे जाएगी, वो जीविका का रिजल्ट क्या होगा, वो सारी जानकारी हम आपके साथ शेयर कर सकें। तो चलिए, हम आपको शुरुआत करते हैं और फिर आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। देखिए, आप लोगों ने जीविका का परीक्षा दिया और उसके बाद आपको इसका इंतज़ार है। कई बातों का इंतज़ार होता है, जैसे रिजल्ट कब जारी होगा, रिजल्ट कैसे चेक करें, है ना, मेरिट लिस्ट में कट ऑफ क्या होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कौन कौन सा पेपर लगेंगे। इन सारी बातों की जानकारी बच्चों को चाहिए और यही ज़रूरी है। तो ये पूरा A to Z जानकारी हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। और जीविका का रिजल्ट जो 2026 में आपने जो दिया था उसका कब होगा, और जैसा कि आप परीक्षा दिए थे 19 नवंबर से लेकर के 15 दिसंबर 2025 के बीच में आयोजित हुई थी, जिसका प्रोविजनल आंसर जो था वो 18 दिसंबर 2025 को जारी कर दी गई थी, जिसमें आप लोगों ने देखा होगा। और 2747 पदों पर नियुक्ति की जानी है, जिसमें मुख्य पद था ब्लॉक प्रोजेक्ट मैनेजर, लाइवलीहुड स्पेशलिस्ट, एरिया कोऑर्डिनेटर, कम्युनिटी कोऑर्डिनेटर, अकाउंटेंट, ऑफिस असिस्टेंट और ब्लॉक आईडी एग्जीक्यूटिव। इन पर जो है लोगों ने आवेदन किया। इन सारे पदों को लेकर के लोगों ने आवेदन किया और सारे पद काफ़ी अच्छा हैं। और सबसे बड़ी बात ये है ना कि बिहार में रह करके अपने बिहार के लोगों के लिए काम करना, ये एक बहुत अच्छी बात है। अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए क्या क्या जरूरी चाहिए ये भी हम आपको बताएंगे। दस्तावेजों में ओरिजिनल और फोटो कॉपी लेकर के आइएगा। जरूरी दस्तावेज इस प्रकार होगा: ऑनलाइन जो आपने जो फॉर्म भरा है उसका फोटो कॉपी लेके आइएगा, एडमिट कार्ड लेके आइएगा, रिजल्ट का प्रिंट कॉपी लेके आइएगा, पहचान पत्र लेके आइएगा, नहीं आधार कार्ड, पैन कार्ड, इसके अलावा निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, और उसके बाद नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट है। अगर आप जनरल में है तो AWS का सर्टिफिकेट आपको बना करके लेके आना है। और 4 फोटो रखिएगा और सभी जो है ना वो 2-2 प्रति में रखिएगा, समझ गए, 2 फाइल बना करके उसमें सब में रखिएगा। और उसके बाद मैट्रिक से लेकर ग्रेजुएशन तक का आपको सर्टिफिकेट है जो आपने लगाया है। जैसे मानते हैं कि कोई इंटर पर ही जो वैकेंसी है उसमें ग्रेजुएशन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। पासपोर्ट साइज का फ़ोटो लेके आना है और वहाँ प्रमाण पत्र लेके आना है। अब बात करते हैं पदों की संख्या और किस पर कितना पद था, थोड़ा इसको भी हम लोग जान लेते हैं। ब्लॉक प्रोजेक्ट मैनेजर का 68 था, लाइवलीहुड स्पेशलिस्ट का 235 था, एरिया कोऑर्डिनेटर का 374 था, कम्युनिटी कोऑर्डिनेटर का सबसे ज़्यादा पद इसी में था 1177, ब्लॉक आईडी एग्जीक्यूटिव का 534 है, अकाउंटेंट का 167 है और ऑफिस असिस्टेंट का 31 पद है। अब ये सवाल ये उठता है कि कट ऑफ क्या जाएगा। अब सवाल ये है ना कि कट ऑफ क्या जाएगा, कितने नंबर पर हम पास होंगे, है ना, कितने नंबर पर आप पास होइएगा, इसके बारे में मैं आपको दे रहा हूँ। और अगर आपको यहाँ इसके आसपास नंबर है तो निश्चित रूप से आप पास हो जाइएगा, समझ गए। एक आध नंबर और नीचे भी आएगा, इससे ऊपर नहीं जाएगा। सबसे बड़ी बात है कि मैं वो जो दे रहा हूँ एकदम बिल्कुल ऑथेंटिक दे रहा हूँ, इससे नंबर नीचे आएगा, सबसे टॉप का दे रहा हूँ, इससे ऊपर जाने का कोई संभावना नहीं है। UR मेल में जो है ना ऑफिस असिस्टेंट की बात मैं कह रहा हूँ। ऑफिस असिस्टेंट में UR मेल में 48 से 49 नंबर रहेगा तो सिलेक्शन है। अधिक से अधिक, इससे नीचे डाउन होगा, सब में 2 अंक नीचे मानिएगा। मैं अधिक से दे रहा हूँ ताकि बाद में बच्चों को अफसोस नहीं हो। सबसे ज़्यादा मैं दे रहा हूँ, ये अगर 46 भी रहेगा ना, 46 भी रहेगा, 46 से 48 के बीच में, तो भी आप पास हो जाइएगा। उसके बाद UR फीमेल में 45 से 46, सब में 2-2 नीचे डाउन रखिएगा।
बीसी में 42 से 44, ईबीसी में 39 से 41, एसी में लगभग 34 से 36, यानी यहाँ पर अगर जो 32 से 34 भी रहेगा ना एसी में तो भी बच्चा पास करेगा। यहाँ पर एसी एसटी में 31 से 32, जबकि 28 से 30 है ये, है ना, में ही रह जाएगा तो आप पास हो जाएगा। देखिए एरिया कोऑर्डिनेटर में अगर आपने आवेदन किया है तो देखिए इसमें अगर आप जनरल में हैं तो आपको इसमें 44 से 45 नंबर के बीच में रहेगा तो पास हो जाइएगा। बीसी में है तो आपको 39 से 40 नंबर के बीच में रहेगा तो पास हो जाइएगा। और ईबीसी में है तो आपको 36 से 38 नंबर के बीच में रहेगा तो पास हो जाइएगा। और एसी में है तो आप यहाँ पर आपको 33 से 33 34 या 35 के बीच में है तो आप पास हो जाएगा। 33 34 है नंबर के बीच में तो आप पास होने की आपकी संभावना बहुत ज़्यादा है। अब देखिए ब्लॉक प्रोजेक्ट मैनेजर के लिए कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा है, क्योंकि इसमें क्या है, पदों की संख्या थोड़ा कम है। तो इसमें भी आपको यूआर हैं तो 50 से 52 अगर आप रखिएगा नंबर तो भी आप इसमें पास हैं। वैसे ही यूआर बीसी में लगभग आपको 46 47 नंबर के बीच में रहेगा तो आप पास हैं। और ईबीसी में आपको जो है 42 43 नंबर रहेगा तो भी आप पास हैं। अब देखिए लाइवलीहुड स्पेशलिस्ट में आपको यूआर को लगभग आपको 50 51 नंबर होना चाहिए, है ना। और बीसी में आपको जो होगा वो अधिक से अधिक 44 45 के बीच में नंबर रहेगा तो हो जाएगा। ईबीसी में भी आपको 40 42 नंबर रहेगा तो हो जाएगा। कम 40 41 नंबर रहेगा तो हो जाएगा आपको। इसमें कम्युनिटी कोऑर्डिनेटर में देखिए इसमें जो है वो आपको 48 से 50 के बीच में होगा ना तो हो जाएगा। और यूआर में अगर बीसी में है तो आपको 43 से 45 के बीच में रहेगा तो भी आप हो जाइएगा। ईबीसी में आपको 40 41 नंबर अधिक से अधिक चाहिए, इससे ज़्यादा की जरूरत नहीं है इसमें। एसी में लगभग आपको 30 32 नंबर रहेगा तो भी आपका इसमें सिलेक्शन हो जाएगा। तो आप देख लीजिएगा कि आपका कितना है। वैसे ही है देखिए ब्लॉक आईटी एग्जीक्यूटिव में यूआर का लगभग आपको 40 42 इसमें भी चाहिए। बीसी में है कि आपको 36 37 चाहिए अधिक से अधिक। उसके बाद ईबीसी में है तो आपको 34 35 नंबर चाहिए। और एसी में है लगभग तो 30 32 नंबर रहेगा ना तो भी आपको इसमें रिजल्ट हो जाएगा। दोस्तों ऑफिस असिस्टेंट और जो ब्लॉक आईडी एग्जीक्यूटिव पद के लिए टाइपिंग का जो भी टेस्ट होगा उसमें 10 नंबर की टाइपिंग की परीक्षा इसमें रखी गई है। अब हम बात करते हैं रिजल्ट का। तो देखिए रिजल्ट का तो एक लाइन जान लीजिए कि अभी रिजल्ट में जब तक माननीय मुख्यमंत्री जी समृद्धि यात्रा पर रहेंगे तब तक रिजल्ट आने की संभावना थोड़ा अभी कम हो जाएगी। ऐसा नहीं कि नहीं आ सकता है, आ सकता है, क्योंकि आपके जो वरीय अधिकारी हैं वो माननीय मुख्यमंत्री जी के हर सभा में हैं और इसकी वजह से बैठकें नहीं हो रही है। लेकिन अगर रिजल्ट की बात कर लें तो पहले कहा जा रहा था कि मार्च में हो सकता है कि रिजल्ट नहीं आएगा, लेकिन संभावना है कि मार्च में भी रिजल्ट आएगा। कारण के बीच में 8 दिन जो है वो माननीय मुख्यमंत्री जी का समृद्धि यात्रा नहीं होने वाला है। तो देखिए अगर बीच में अगर कोई अपडेट निकल के आता है और जैसे ही आपके जो बड़ी पदाधिकारी हैं वो फ्री हो जाते हैं तो सिर्फ 2 बैठक होना है, रिजल्ट लगभग तैयार है और आपका रिजल्ट जो है वो जारी हो जाएगा। यानी कि 1 सप्ताह के अंदर ही रिजल्ट आ जा सकता है, क्योंकि 8 दिन माननीय मुख्यमंत्री जी का समृद्धि यात्रा नहीं है। तो चलिए इसी के साथ हम आप, क्योंकि उसमें लेकिन यही है कि इसमें बीच में एक ईद की छुट्टी है और उधर रामनवमी की है, तो बीच में अगर 3-4 दिन लगातार माननीय मुख्यमंत्री जी का समृद्धि यात्रा नहीं होगा तो हो सकता है कि रिजल्ट इसमें आपको मार्च में भी देखने को मिल सकता है। तो जैसे ही कुछ नया अपडेट आएगा ना तो हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। चलिए इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हमारी और आपकी फिर मुलाकात होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। जय जीविका जय बिहार। धन्यवाद।